हेलो मिस्टर चेतन जी, आपके पापा जी ने आपको याद किया है। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर चेतन प्लीज पिकअप द फोन। चेतन जी, आपका फ़ोन बहुत ही देरों से बज रहा है। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी होगी आपसे। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर चेतन प्लीज पिकअप द फोन। कृपया करके एक बार फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए चेतन जी।